क्या आपने कभी स्पेस या उनमें मौजूद प्लैनेट्स की आवाजें सुनी है? नहीं। वैसे तो अंतरिक्ष में साउंड ट्रैवल नहीं करता, लेकिन वैज्ञानिकों ने इन आवाजों को इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फॉर्म में रिकॉर्ड करके इसे सुनने के लायक बनाया है। नंबर 1 मरकरी। नंबर 2 जुपिटर। नंबर 3 सैटर्न। नंबर 4 पे है वीनस। नंबर 5 में है हमारा अर्थ। नंबर 6 में है मार्स। नंबर 7 सन। और लास्ट में है ब्लैक होल।